हेलो स्टूडेंट्स, होप यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन एंड वेलकम बैक इन द नेक्स्ट लेक्चर फॉर चैप्टर मोशन फिजिक्स फॉर क्लास 9. इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव डिस्कस अबाउट द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू द स्पीड टाइम एंड डिस्टेंस टाइम ग्राफ्स एंड आई होप दैट यू ऑल हैव अंडरस्टूड द numerical problems very well, and I have given you some numerical problems for homework also. I hope that you all have done your homework and understood the numerical problems and how to solve it. Now in this today's topic, as you can see in your screen, we will do equations of motion by graphical method. So how to form equation of motion by graphical method? We will study this, study the derivation of the three equations of motion by graphical methods. Okay, now first we will study the derivation of first equation of motion through graph, and in these derivations we will study only we will use only velocity time graph. Derivation of first equation of motion from VT graph. ठीक है, दैट द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन इज V इज इक्वल टू U प्लस ए टी, दैट इज फाइनल वेलोसिटी इज इक्वल टू इनिशियल वेलोसिटी प्लस एक्सेलरेशन इनटू टाइम. नाउ फॉर दिस डेरिवेशन वी विल कंसीडर द वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर अ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड मोशन of a body having initial velocity u. First I'll make a graph so that you can easily understand the derivation. This is suppose o, this is time axis, this is speed in meter per second. Suppose it has some initial velocity, that is u. This is u, and from after u, suppose in time t it will cover the distance with a uniform acceleration. Okay, now here, from here we will draw a perpendicular, suppose from the on the time axis, and from here also we will draw the perpendicular on the this perpendicular, and we will make it like this only. It is easy to find the values of these lines. Now a, suppose this is o, this is a, this is B, this is C, suppose this is D, and suppose this is E. And if this is the initial velocity, this will be the obviously final velocity. So and this is time T, and if this whole, that is O se leke E tak, agar V hai, then O se leke E tak kya hai, hamare paas U hai. Theek hai, clear? And from the graph it is clear that AOE is equal to DD, and EA is equal to BC, and AC is equal to what? OD. Clear? Now I think you all have understood the graph, so we will start with the solution as follows. The VT graph of uniformly accelerated, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, accelerated motion of the body having initial velocity u is shown in figure. ठीक है, जो हमने बनाया है हम ऐसे लिखेंगे, सोनल फिगर बस. नाउ इट इज अ स्ट्रेट लाइन ए बी. नाउ द एक्सेलरेशन हमने निकालना है बॉडी का, अगर इससे तो क्या निकालेंगे, एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी इज इक्वल टू, हमें पता है क्या होता है हमेशा, चेंज इन वेलोसिटी ओवर टाइम टेकन. राइट, पता है हमें एक्सेलरेशन ये होता है हमेशा, तो एक्सेलरेशन चेंज इन वेलोसिटी, चेंज इन वेलोसिटी कितनी हुई,
यू से भी हो गई, दैट इज बी सी, ठीक है, अपॉन, एंड द टाइम टेकन इज ऑब्वियसली हमारे पास यू से लेके वी तक टाइम कितना हुआ, ये ए सी. एंड फ्रॉम द ग्राफ इट इज गिवन दैट बी सी अगर निकालना तो कैसे निकालेंगे, बी डी माइनस सी डी, या डी बी माइनस डी सी, डी बी माइनस डी सी कर दिया तो हमारे पास बी सी आ जाएगा, अपॉन ए सी इज इक्वल टू ऑलवेज ओ डी, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, ठीक है, क्लियर. नाउ ये आपके पास हो गया इतना, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट. Just wait, I'll just adjust the pages. Now, ये हमारे पास ग्राफ गिवन है. Now, अभी हमारे पास पता है एक्सेलेशन ये है, A is equal to DB. How much is DB? अगर हम इसकी बात करें DB की, is equal to क्या है ये सारा है, तो हम यहाँ पे इधर भी लिख सकते हैं इसको, इसको कि DB is equal to V है, और DC जो है इतना वो क्या है, U है, तो वैल्यू पुट करेंगे DB की, दैट इज V माइनस DC is U from the graph and OD is T from the graph. Okay? Or we can say AT is equal to V minus U, or this implies that V is equal to U plus AT. This is the required equation of first, it is the required first equation of motion. Okay? And this equation is also known as velocity time relation. Equation for velocity time relation. The first equation of motion is also known as equation for velocity time relation. Right? So this is all about the first equation derivation. Next, we will study the derivation of second equation of motion. For this derivation also, we will consider the graph, same graph as we have made in the earlier question. I will show you now the graph like this. Now, suppose this is the graph, that same graph that we have made in the previous question. So, मैं आपको ऐसे ही दिखा सकता हूँ और मेरे पास कोई नहीं है भाई, तो प्लीज़ इसको माइंड मत करना, ये ऐसे ही देखना पड़ेगा, ठीक है. तो पता ही है ग्राफ तो सेम ही है सारा कुछ. Now, सेकेंड इक्वेशन ऑफ मोशन हमारे पास होती है एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, राइट. तो एस है, एस इज डिस्टेंस, तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड से शुरू करेंगे हम, डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बॉडी दैट इज एस, दैट इज ऑलवेज इक्वल टू द एरिया अंडर वी टी ग्राफ. राइट, तो VT ग्राफ कौन सा है हमारे पास, AB है. तो एरिया अंडर AB क्या आएगा हमारे पास, वी कैन से दैट एरिया ऑफ ट्रेपीजियम कौन सा बनेगा, ये नीचे वाला सारा एरिया बनेगा, आई एम नॉट मार्किंग इट, जैसे आपको पता ही है ओ ए बी डी, राइट. तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम इज ऑलवेज इक्वल टू हाफ ऑफ सम ऑफ पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, राइट. तो हाफ ऑफ सम ऑफ पैरेलल साइड्स, तो पैरेलल साइड्स कौन सी हैं, ओ ए एंड डी बी, हाफ ऑफ सम ऑफ पैरेलल साइड्स, मैं लिख रहा हूं यहां पे, चलो पहले सम ऑफ पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, तो क्या बनेगा, हाफ ऑफ पैरेलल साइड्स इज ओ ए प्लस डी बी, हाइट इज ए सी एंड ए सी इज इक्वल टू ओ डी, तो ओ डी लिख लेंगे, एक ही बात है, ठीक है. Now, what we will get? मैं यहाँ ग्राफ ही नीचे ले रहा हूँ आपका, तो वैल्यूज पुट करेंगे ओ ए की, ओ ए इज इतना वैल्यू किसकी है, यू है, ये यू प्लस डी बी इज सारा कितना है, वी है, इट इज वी, ओ डी कितना है हमारे पास, टी, राइट. तो इसको मान लो फर्स्ट इक्वेशन, तो हमारे पास फर्स्ट इक्वेशन बन गई एस इज इक्वल टू हाफ ऑफ यू प्लस वी इंटू टी, ठीक है, क्लियर. तो वी विल
मार्केट एज अ फर्स्ट इक्वेशन। तो अभी देखो हमें क्या चाहिए और क्या नहीं। इसमें हमने देखा यू है, यू भी है, टू वन बाई टू है, वन बाई टू भी चाहिए, ए है, ए इसमें नहीं है, टी है, टी है, पर इसमें वी एक्स्ट्रा है, तो हम यहाँ पे वी को एलिमिनेट करेंगे तभी इसकी इक्वेशन बनेगी सेकेंड। तो वी हमारे पास एक्स्ट्रा है इसमें, तो वी को एलिमिनेट कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ कैसे आ जाएगा। ये यहाँ तक आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा। तो अभी हमारे पास हम लिखेंगे, ये तो आपके पास हो गया फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन, तो मैं इसको साथ में ही लेके चल रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे बना के दिखा रहा हूँ आपको, तो जो फर्स्ट इक्वेशन बनी है हमारे पास वो क्या बनी थी, एस इज इक्वल टू हाफ यू प्लस वी इंटू टी, राइट, इसको मार्क किया था हमने फर्स्ट। नाउ हम आगे लिखेंगे कि वी नो डैट फ्रॉम फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन v इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, राइट, इसको मान लो सेकेंड। तो यहाँ पे हमने v की वैल्यू एलिमिनेट करनी है, तो v को यहाँ पे पुट कर दो, तो यूजिंग द वैल्यू ऑफ v इन फर्स्ट वी विल गेट व्हाट, s इज इक्वल टू हाफ u प्लस v, कितना है u प्लस ए टी इंटू टी, राइट, तो ये बनेगा हाफ ऑफ u प्लस यू 2u प्लस ए टी इंटू टी, टी को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, हाफ 2ut प्लस ए टी स्क्वायर बन जाएगा ये ऑब्वियसली, क्योंकि 2 इंटू यू इंटू टी, ए इंटू टी इंटू टी, टी स्क्वायर, ठीक है। अभी ब्रैकेट ओपन कर दो, 2 इंटू 2ut प्लस हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर, 2 से 2 कैंसिल, वी विल गेट ut प्लस हाफ ए टी स्क्वायर इज इक्वल टू s, which is nothing but our equation of required equation of motion, that is the second equation of motion, so you have to calculate it as follows, clear, then derive it as follows, जो मैंने बताया आपको ऐसे इसको derive आप कर सकते हो, okay, now again we will study now the third equation of motion, derivation of third equation of motion, that is v square minus u square is equal to 2as. And one thing more, this relation is also known as position time relation. पहले था velocity time relation, अभी है position time relation, और last वाले को बोलेंगे position velocity relation, ठीक है। Now the derivation of third equation of motion. So, now, how will we derive the third equation of motion from graphs or graphically? We will use the same graph, velocity time graph for a body with some moving with uniform acceleration and having some initial velocity u. Okay? Now, the third equation is, as we know, v square minus u square is equal to 2as. Again, starting from the distance travel. Isko bhi hum distance travel se hi start karenge. That is s, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ लिख रहा हूँ, दिख रहा हूँ, दिखा रहा हूँ आपको को, आप यहाँ पे ग्राफ देख सकते हो, s इज इक्वल टू क्या आएगा, सॉरी, एरिया अंडर वी टी ग्राफ, सो s इज इक्वल टू हाफ ऑफ यार सॉरी s इज इक्वल टू एरिया ऑफ ट्रेपीजियम सेम ओ ए बी डी, राइट, ठीक है, यही होगा हमारे पास, एरिया ऑफ ट्रेपीजियम ओ ए बी डी, तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम इज ऑलवेज इक्वल टू हाफ ऑफ सम ऑफ पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, दिस इज इक्वल टू हाफ ऑफ पैरेलल साइड्स ओ ए प्लस बी डी इनटू हाइट, हाइट इज ओ डी, तो बाय पुटिंग द वैल्यूज वी विल गेट हाफ ऑफ ओ इज यू, बी डी इज वी, ओ डी इज टी, मार्क इट एज अ फर्स्ट इक्वेशन ऑफ फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है। तो हमने ये तो सेम है जस्ट लाइक प्रीवियस वन, द डेरिवेशन ऑफ सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन में भी हमने ऐसे ही किया था, ठीक है। नाउ तो फर्स्ट इक्वेशन, ये तो उसकी कोई नीड नहीं, अभी फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास बनी हाफ ऑफ यू प्लस वी
इंटू टी, मार्क इट एज अ फर्स्ट. नाउ अगर हमारे पास हम इसको कंपेयर करें थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन से, जो हमारा एम है वो है वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू टू ए एस. इसमें वी है, यू है, बट टी नहीं है. हाँ, टाइम को हमने क्या करना है, अभी एलिमिनेट करना है. नाउ हम लिखेंगे वैसे ही, फ्रॉम द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन वी नो दैट वी इज इक्वल टू यू प्लस ए टी, और टी इज इक्वल टू, और वी कैन से दैट ए टी इज इक्वल टू, इधर ए टी रख लो, यू इधर जाके माइनस हो जाएगा, वी माइनस यू. और दिस इंप्लाइज अगर t की वैल्यू निकालनी हो तो क्या आएगा, a इधर मल्टीप्लाई में है, इधर जाके क्या हो जाएगा, डिवाइड. तो v माइनस यू अपॉन क्या हो जाएगा बेटा, a हो जाएगा. दिस इज सेकंड. तो t को एलिमिनेट करना है ना, क्योंकि हमारे a में t नहीं है. तो इफ वी वांट टू एलिमिनेट t, वी विल पुट द वैल्यू ऑफ t फ्रॉम हियर इन द फर्स्ट यूजिंग सेकंड एंड फर्स्ट. वी गेट व्हाट, s इज इक्वल टू हाफ u प्लस वी इंटू टी इज वी माइनस यू अपॉन ए. ठीक है, अगर मैं इसको थोड़ा सा ऐसे लिख लूँ, हाफ u प्लस वी है ना, इसको v प्लस यू लिख सकता हूँ, a प्लस बी, बी प्लस ए सेम ही होता है. v माइनस यू हो गया, नीचे हमारे पास आ गया 2 को मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा a के साथ a. तो a प्लस बी, a माइनस बी, हमारे पास मैथमेटिक्स में एक आइडेंटिटी होती है, a प्लस बी, a माइनस बी इज इक्वल टू ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर अपॉन 2a था, 2a इधर आ गया. सो 2a इधर हमारे पास क्या पड़ा, s. तो 2a इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या बनेगा, 2as इज इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर. और दिस इंप्लाइज दैट वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू 2as, दैट इज वेलोसिटी एंड पोजीशन रिलेशन बोलते हैं इसको. ठीक है, तो यहाँ पे आप ऐड करना है, तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो कि बिकॉज ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर इज इक्वल टू ए माइनस बी एंड ए प्लस बी अकॉर्डिंग टू मैथमेटिकल रिलेशन आइडेंटिटी, वी कैन से दैट वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर आ जाएगा इसके बाद. ठीक है, तो ये ऐसे करना है बेटा, फर्स्ट में हमने वी को एलिमिनेट करना है, सेकंड क्वेश्चन ऑफ मोशन में, और थर्ड क्वेश्चन ऑफ मोशन में हमने टी को एलिमिनेट किया है फ्रॉम द फर्स्ट क्वेश्चन यूजिंग फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन इन बोथ केसेस. तो दिस इज ऑल अबाउट द डेरिवेशन. एंड बेटा आज के लेक्चर ये थोड़ा छोटा था, आज का लेक्चर इतना ही करवाऊंगा, इतनी ही नॉलेज दूंगा आपको. मैक्सिमम प्रैक्टिस करनी है घर बैठ के इन तीनों की, डेरिवेशन की बिना देखे, क्योंकि डेरिवेशन पेपर में आ सकती है, बहुत चांसेस हैं. ग्राफ बनाना है प्रॉपर लिख के इसको प्रैक्टिस कर लो मैक्सिमम. और नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको करवाऊंगा द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन दिस टॉपिक, दैट इज द थ्री इक्वेशंस ऑफ मोशन, जो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस चैप्टर का. तो मैक्सिमम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स हम करेंगे और कुछ अनसॉल्व पार्ट दूंगा. और उसके बाद आपकी बुक में दिया हुआ है सर्कुलर मोशन, वो हमने पहले ही कर लिया, उसमें सब कुछ सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन सब कुछ पढ़ लिया हमने, तो वो बार बार रिपीट नहीं करवाऊंगा. तो मतलब मेरा तो इसका एक लेक्चर का काम रह गया, एक लेक्चर के बाद ये चैप्टर खत्म हो जाएगा आपके लिए, राइट. तो प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस कर लेना मैक्सिमम से मैक्सिमम. तो इसके बाद वर्कशीट्स मिलेंगी, वर्कशीट्स हम ऑनलाइन ही डिस्कस करेंगे, द आंसर्स टू द वर्कशीट वी विल डिस्कस इट ऑनलाइन. ओके, सो दैट्स ऑल फॉर द डे बेटा. Thank you. Bye-bye. Take care.